वॉन्ट टू एक्सरसाइज टेक द करेक्ट ऑप्शन. द नंबर ऑफ भीमबेटका रॉक शेल्टर्स इज 700. बैम्बू एंड वुडन हाउसेज आर फाउंड इन अर्थक्वेक प्रोन एरिया. द अर्लीस्ट फॉर्म ऑफ शेल्टर फॉर मैन वर केव्स. फ्लैट रूफ हाउसेज आर फाउंड इन रीजन ऑफ हाई टेम्परेचर. द वॉल्यूम ऑफ रेडियो टेलीविजन एट नाइट शुड बी केप्ट लो. फिल इन द ब्लैंक्स. We live in society because we are dependent on others for fulfillment of our needs. Houses in hilly areas have sloping roof. Stilt houses protect the inhabitants from wild animals. You can organize carpool with neighbors. In cities, flat and are commons because of limited land and many peoples. True and false. Huts were the earliest form of man-made shelter. तो इसमें true option आएगा. Because अगर यहाँ पे ये होता cave were the earliest form of shelter तो वो true होता. लेकिन man-made shelter जो है वो hut है. भीमबेटका रॉक शेल्टर्स आर 9000 ईयर ओल्ड. तो ये भी ट्रू है. द हाउसेज इन द हिली एरियाज हैव फ्लैट रूफ. ये फॉल्स है बिकॉज स्लोपिंग रूफ होती है हिली एरियाज में. वी मस्ट नेवर हेल्प अवर नेबर्स इन केस ऑफ इमरजेंसी. ये फॉल्स है. हमें अपने नेबर्स की हमेशा हेल्प करनी चाहिए इमरजेंसी में. मोस्ट पीपल डोंट हेजिटेट टू थ्रो गार्बेज ऑन स्ट्रीट. तो ये यहाँ पर आएगा फॉल्स. वैसे ये इस चैप्टर के हिसाब से ट्रू है लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए. आंसर ब्रीफली. What was the earliest form of shelter? Earliest form of shelter कौन से थे? Cave थे. और earliest form of man-made shelter जो है वो hut है. What are the walls of hut made up of in village? ये mud से बनी हुई होती है इनकी hut. जो previous time था उसमें जो है leaves से and branches से जो है वो hut बनाई जाती थी. But later on वो mud से बनाई जाने लगी walls of hut. Then है why are some houses built with thick wall and flat roof? तो इसमें आंसर लिखेंगे आप. In plains, houses are built with thick walls and high flat roofs because thick wall prevent heat from entering into the houses and keep them cool in summers. Next question है, give two advantages of high-rise apartments. तो इसमें आप लिखेंगे, first is, they can be built on limited land, they can accommodate large population. Then है, what is the advantage of neighborhood watch plan? इसमें आप लिखेंगे, it helps to prevent crime. It ensures that any suspicious activity or character is reported by the neighbors. It provides safety especially to the elderly and children. Then hai aapke answer the following question. What information do we get from Bhimbetka rock shelters? To isme aapka answer aayega. These permanent settlements are over 9000 year old. Second, these caves are 700 in number and have around 400 paintings. They throw lights on the life, tools and implements of early man. एंड इम्प्लीमेंट मतलब कि यहाँ पर इस का मतलब ये है कि ये जो है वो हमें बताती हैं जो ये इतने साल पुरानी है इससे हमें क्या पता लगता है कि अर्ली मैन की लाइफ कैसी थी उनके टूल्स कैसे थे और वो टूल्स का कैसे यूज करते थे कैसे उन्हें इम्प्लीमेंट करते थे वो चीज हम इससे पता लगाते हैं. इन दिस वे दे लिंक अस टू प्री हिस्टोरिक मैन. तो इस तरह से हमें आदि मानव के किस तरह से रहन सहन था किस तरह के उनके टूल थे और किस तरह से वो यूज करते थे वो सब हमें पता लगते हैं. नेक्स्ट है आपका List the changes that occur in the life of man when he became a food producer. तो इसमें आप लिखेंगे changes that occur regularly in the life of early man when he became the food producer as he started living a settled life close to water bodies as he needed water for crops and domestic purposes. Second, he started building huts with branches and leaves. Third आएगा later he discovered the wall could be made by मड. जो हट की वॉल थी वो मड से भी बनाई जा सकती है तो वो मड से बनने लग गई. गिव थ्री रीजन फॉर रीजनल वेरिएशन इन हाउसेज. तो इसमें आप इसका आंसर लिखेंगे जो यहाँ पर ये स्पेसिफाई कर रखा है. द रीजनल वेरिएशन इन हाउसेज अराइजेस फ्रॉम डिफरेंस इन लैंडफॉर्म्स क्लाइमेट मटेरियल अवेलेबल फॉर बिल्डिंग अ हाउस एंड ऑफकोर्स मनी दैट वन वॉन्ट्स टू स्पेंड ऑन लैंड एंड कंस्ट्रक्शन. नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट आर द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अ गुड नेबर. गुड नेबर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होनी चाहिए. तो इसमें आप लिखेंगे इट इज इम्पोर्टेंट टू बी फ्रेंडली विद नेबरहुड टू मेक लाइफ इजी कंफर्टेबल एंड एंजॉयबल. सो देयर आर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अ गुड नेबर लाइक कीप द वॉल्यूम ऑफ रेडियो एंड टेलीविजन लो स्पेशली एट नाइट. डोंट यूज नॉइस इक्विपमेंट्स लाइक वॉशिंग मशीन वैक्यूम क्लीनर एट नाइट. इन्फॉर्म योर नेबर In advance, if you are organizing a party at home, always be ready to help your neighbor in case of emergency. अब आपके इसमें और क्वेश्चंस क्या बन सकते हैं कि टाइप ऑफ शेल्टर बताइए आप जो डिफरेंट लैंड्स में होते हैं. तो सबसे पहले कोस्टल एरिया और आइलैंड्स में कैसे होते हैं स्टिल्ट हाउसेस होते हैं. हिली एरियाज में कैसे होती है स्लोपिंग रूफ होती है. प्लेन एरियाज में कैसे होती है हाई फ्लैट रूफ होती है. एंड जो अर्थक्वेक प्रोन एरिया होते हैं उसमें बैम्बू एंड वुड हाउसेज बने होते हैं.
गिव रीजंस आ गए हैं आपके। ये गिव रीजंस मैं इसलिए करा रही हूँ कि इस तरह का क्वेश्चन आपके टर्म एग्जाम्स में आ सकता है स्टूडेंट, ये आपकी बुक में नहीं है। सम हाउसेज आर बिल्ड विथ थिक वॉल्स एंड हाई फ्लैट रूफ, ये हम पहले ही कर चुके हैं। ये वाला क्वेश्चन जो था इसमें जो आंसर लिखवाया मैंने वो बिल्कुल सेम आएगा यहाँ पे। देन सेकेंड है पीपल बिल्ड स्टिल्ट हाउसेज इन कोस्टल एरियाज, तो इसका आंसर आएगा पीपल बिल्ड स्टिल्ट हाउसेज इन कोस्टल एरिया सो दैट फ्लड वाटर मे ड्रेन आउट इजिली विदाउट डैमेजिंग द हाउस, इट ऑल्सो कीप्स द इनहेबिटेंट सेफ फ्रॉम वाइल्ड एनिमल्स। थर्ड है हाउसेज इन अर्थक्वेक प्रोन एरिया आर बिल्ड विद बैम्बू एंड वुड, तो इसका आंसर आएगा हाउसेज इन अर्थक्वेक प्रोन एरियाज आर बिल्ट विद बैम्बू एंड वुड टू मिनिमाइज द डैमेज ऑफ लाइफ एंड प्रॉपर्टी, बिकॉज जो बैम्बू एंड वुड के बने हुए हाउसेज होंगे वो बहुत ही जल्दी जो है दोबारा से बनाए जा सकते हैं, रीबिल्ड किए जा सकते हैं, और इससे क्या है डैमेज जो है लाइफ को एंड प्रॉपर्टी को दोनों को ही मिनिमाइज हो जाता है क्योंकि ये बहुत इजिली रीबिल्ड किए जा सकते हैं। देन है डिफरेंशिएट, डिफरेंशिएट आ सकता है कि हाउसेज इन प्लेन कोस्टल एरियाज एंड हिली एरियाज, इन सब में डिफरेंस आ सकता है, तो आपको क्या लिखना है हिली एरियाज में जो होती है स्लोपिंग रूफ होती है, प्लेन्स में फ्लैट रूफ एंड थिक वॉल्स होती है, कोस्टल में दे हैव स्टिल्ट दैट आर अबव द ग्राउंड लेवल। जो प्लेन एरिया होते हैं दीज हाउसेज प्रोटेक्ट पीपल फ्रॉम हीट, और जो आपकी स्लोपिंग रूफ होती है वो किससे प्रोटेक्ट करती है उन्हें स्नो एंड रेन विच कैन इजिली स्लाइड ऑफ विदाउट डैमेजिंग द रूफ, एंड कोस्टल एरियाज में क्या होता है दीज हाउसेज प्रोटेक्ट द इनहेबिटेंट फ्रॉम द फ्लड एंड वाइल्ड एनिमल्स एंड रेन। इसमें एग्जाम्पल आप लिखेंगे हिली प्लेन एरियाज में दीज हाउसेज आर फाउंड इन राजस्थान एंड हरियाणा, और आप जो हिली एरियाज के हाउसेज हैं वो लिखेंगे दीज हाउसेज आर फाउंड इन श्रीनगर एंड शिमला, एंड कोस्टल एरियाज में आप लिखेंगे दीज हाउसेज आर फाउंड इन आइलैंड्स एंड कोस्टल रीजंस। देन आ गया है आपका मैप वर्क, ये मैं इम्पोर्टेंट हमेशा इसलिए बोलती हूँ स्टूडेंट क्योंकि इसमें आपका नंबर जो है वो फुल मार्क्स आप ला सकते हैं इस क्वेश्चन में, अच्छी तरह से आप इसको पढ़ के जाएंगे तो अच्छी तरह से आप मार्क कर पाएंगे। वन स्टेट वेयर हाउस बोट्स आर यूज्ड दैट इज केरला, वन ग्रुप ऑफ आइलैंड ऑफ इंडियन यूनियन लक्षद्वीप आइलैंड, स्टेट वेयर भीमबेटका केव्स आर लोकेटेड मध्य प्रदेश, वन हिली स्टेट हिमाचल प्रदेश, वन स्टेट सिचुएटेड इन अरेबियन सी महाराष्ट्र। तो ये आपका चैप्टर फिनिश हो गया स्टूडेंट, इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस प्लीज लेट मी नो इन कमेंट सेक्शन। थैंक यू।